दोस्तों, आजकल रात के आसमान में ये तारों की ट्रेन जैसी कोई चीज लोगों को दिख रही है, जिसे लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ये चीज क्या हो सकता है। तो दोस्तों, दरअसल ये स्टारलिंक नाम का सैटेलाइट है, जिसे एलन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स द्वारा अंतरिक्ष में भेजा गया है। दोस्तों, पहली बार 7 स्टारलिंक सैटेलाइट्स को 2019 में लॉन्च किया गया था और अब तक 4700 सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में लॉन्च किया जा चुका है। एलन मस्क का कहना है कि वो 12,000 स्टारलिंक सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में लॉन्च करना चाहते हैं। पर आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सैटेलाइट्स आखिर करती क्या है, तो आपको बता दूं कि इन सैटेलाइट्स की मदद से 56 देशों में हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कराया जाता है, जो धरती से करीब 550 किलोमीटर की ऊंचाई पर रहती है और हर 95 मिनट में धरती का एक चक्कर लगा लेती है। दोस्तों, अगर आपने भी इसे देखा है तो कमेंट करके जरूर बताएं।